दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि बारिश कैसे होती है? नहीं ना, तो मैं आपको बताता हूँ। आर्द्र मानसून हवाएं जब पर्वत से टकराती हैं तो ऊपर उठ जाती हैं। परिणाम स्वरूप पर्याप्त बारिश होती है। हम जानते हैं कि ज्यों-ज्यों ऊंचाई बढ़ती है तापमान कम होने लगता है। 165 मीटर ऊपर जाने पर 1 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान कम हो जाता है। हवाएं जब ऊपर उठती हैं तो इसमें मौजूद वाष्पकण ठंडे होकर पानी की बूंदों में बदल जाते हैं। जब पानी की बूंद भारी होने लगती है तो यह धरती पर गिरती है, इसे हम बारिश कहते हैं। क्योंकि मानसूनी हवा में वाष्पकण भरपूर मात्रा में होते हैं, इसलिए बारिश भी जमकर होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।